अब हम लोग बैठ गए हैं 4x4 की गाड़ी में और हम लोग यहाँ का शिमला का ग्रीन एप्पल खा रहे हैं। तो अब हमारे दोस्त से कोई मतलब नहीं है, अब ठीक है। दिल्ली इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के रिसर्च स्कॉलर डॉक्टर हो गए हैं। अब ठीक है, वो अभी पहले ओके डील कह दो पहले गाइस। जब सुरक्षा की बात है तब डिलीट कर देंगे।